Hello students, welcome to the first class on second ARC recommendations. In this class I will be dealing with the first report. Now the name of the report is RTI and Official Secrets Act. This is the name of the first report, and when it comes to this first report I will be discussing the various dimensions on which ARC has given recommendations. Now when it comes to the classes on second ARC, these classes will give you a jump of at least 20 to 30 marks in GS paper 2, 10 to 20 marks jump in GS mains paper 4, and at least 30 to 40 marks jump you can get in public administration optional paper. Plus you can also get a jump in your essay score if you will be mentioning the recommendations of second ARC. So these recommendations are very important. Now broadly in this class I will be discussing RTI and Official Secrets Act, Public Grievance Commission, selection procedure, how this should be altered, then a single window system, national security bill, then how the RTI should be implemented over legislature and judiciary. Now let's start with the first thing. Now before we discuss with this first thing, it is important to have the background about the RTI law in India. Now when it comes to right to information law in India, it came in year 2005. This was also the year when second ARC was set up to recommend about the changes that needs to be brought in the administration. So 2005 mein second ARC set up kiya gaya, 2005 mein hi hamara RTI ka law aaya. Kuch der baad padhne ke baad RTI law ko second ARC ne kafi recommendations diya hai ki RTI kis tarah se kaam kar raha hai. Now RTI ko samajhne ke se pehle we need to understand the culture of bureaucracy in India. Now when it comes to bureaucracy, the bureaucratic structure, it is basically hierarchical and there is lot of secrecy involved in the working of administration. So bureaucrat kya hai? Bahut open way mein, transparent way mein, accountable way mein administration ko nahin chalate hai. And sara jo knowledge hai aur sara jo information hai department ka, wo ek bureaucrat ke paas rehta hai. And sabse important cheez kya hai? That knowledge is actually power. Knowledge is power. Now if you have the knowledge about a particular thing, it actually means you have the power in that particular domain. Bahut mantralyaon mein chota chota piece of information power ban jata hai ek bureaucrat ke paas, kyunki normal aadmi ko awareness nahi rehta hai ki income tax act mein kya likha hua hai, registration act mein kya likha hua hai. So we have various laws in India and a citizen cannot have the information about these laws, but a bureaucrat has lot of information and knowledge. Now till 2005 bureaucracy, jo bhi hamara naukar shah log hain, bureaucracy hai, they were not ready to share this information with the public. 2005 mein humne law leke aaye 2000 RTI. And as per this law, it is compulsory for a bureaucrat to share the information with the public. So public ke saath inko information ko share karna hai. Now, jab 2005 mein ye law aaya, isme bahut sare lacunas the. And un sab lacunas ko highlight kiya hai second ARC ne. Now, sabse bada jo problem tha jab RTI aaya, RTI kehta tha ki transparency ko promote karo, accountability ko promote karo, openness ko promote karo, confer knowledge to everyone. This was the philosophy of second ARC's recommendation with respect to RTI. Ye sab kuch promote karo, RTI lobby ye kehta tha. But there were certain hindrances, and one of the biggest hindrance was Official Secret Act 1923. Now this act was brought by the Britishers. ये एक्ट कहता है कि जो जितने भी प्रशासनिक अधिकारी हैं वो अपनी इंफॉर्मेशन को छुपा के रख सकते हैं, क्योंकि वो इंफॉर्मेशन क्या है, दैट इंफॉर्मेशन इज ऑफिशियल सीक्रेट, एंड इफ दैट इंफॉर्मेशन विल बी अवेलेबल ओपन इन द पब्लिक, इट विल रिजल्ट इन सम काइंड ऑफ लॉस टू द इंटीग्रिटी, सिक्योरिटी एंड द सॉवरेनिटी ऑफ द नेशन. सो इन द इंटरेस्ट ऑफ द पब्लिक ऑर्डर, इन द इंटरेस्ट ऑफ द सॉवरेनिटी इंटीग्रिटी, दिस इंफॉर्मेशन शुड नॉट बी शेयर्ड विद द पब्लिक. दिस इज द सब्सटेंस ऑफ द ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट. And the most important power that Official Secret Act derives
it is basically from its own section, that is section 5. So section 5 of Official Secrets Act has not defined what is official secret, and it is also not defined in specific, in facts, in black and white, what information should be not divulged to the public. So this offers a lot of power. So basically it is about the section 5 of Official Secrets Act 1923. Now this has been criticized by first ARC ne bilkul, second ARC ne recommendation diya hai ki we must objectively define what is official secret and how it will endanger the security, sovereignty and the integrity of the nation or the public order. And like we have numerous laws so that we can provide a secure environment to our nation. Hamare paas criminal law amendment hai, act hai. Hamare paas unlawful activities prevention act hai. Hamare paas pehle pota tha, tada tha. Bahut sare laws rehte hai. Armed forces special power act bhi hai. To is tarah ke act administration ko bahut sari powers de dete hain. सबसे बड़ा पावर क्या देते कि इंफॉर्मेशन शेयर नहीं करना है. सो प्रोटेक्शन है, इस तरह के प्रोटेक्शन मल्टीपल लॉज के अंडर है. सो एज पर सेकंड एआरसी ऑल दीज लॉज शुड बी मर्ज्ड इनटू वन एंड द गवर्नमेंट शुड ब्रिंग अबाउट वन सिंगल एक्ट और नेशनल सिक्योरिटी एक्ट. सो सेकंड एआरसी ने रिकमेंड किया द गवर्नमेंट मस्ट इंट्रोड्यूस नेशनल सिक्योरिटी बिल. उस बिल के बीच में सरकार कौन सा इंफॉर्मेशन शेयर नहीं करना चाहती, कौन सा जरूरी है सोवेनिटी के लिए, कौन सा इंटीग्रिटी के लिए जरूरी है, उसको डिफाइन कर दीजिए. ऑब्जेक्टिफिकेशन होना चाहिए लॉ में. अगर लॉ में ऑब्जेक्टिफिकेशन नहीं है तो चांसेस ऑफ मिसयूज हो जाएगा. तो लोगों को जो राइट टू लाइफ, जीने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, दे मस्ट हैव एसेस टू इंफॉर्मेशन. इफ द सिटीजनरी विल नॉट हैव एसेस टू इंफॉर्मेशन, दे विल नॉट बी एबल टू लिव देयर लाइफ. तो राइट टू लाइफ डिमांड्स दैट दे मस्ट हैव एसेस टू the information. Now the most important thing is if we read RTI mein bahut specifically mention kiya gaya hai under section 18 of RTI that if any public civil servant feels that the information should be shared with the public, he should be allowed to share irrespective of the matter कि वो इन कॉन्ट्रावेंशन है ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट से. अगर ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट मना करता है कि इंफॉर्मेशन शेयर नहीं करनी है, बट अगर पब्लिक सर्वेंट को लगता है कि वो इंफॉर्मेशन शेयर करने लायक है, उससे देश की सुरक्षा को कुछ नहीं होगा, देश की इंटीग्रिटी और सोवेनिटी को कुछ नहीं होगा, देन ही शुड बी अलाउड टू शेयर द इंफॉर्मेशन. सो बेसिकली सेकेंड एआरसी हैज रिकमेंडेड दैट वी मस्ट ट्राई टू रिड्यूस द स्टम्बलिंग्स फॉर the implementation of RTI in an effective manner. So official secret acts ko thoda sa status kam de diya hai second ARC ne. Aur bahut sari committees hain. Shauri committee ne bhi recommend kiya tha ki official secrets act ke section 5 achhi tarah se define kare ki secret information kya hai. Wo vague nahi rehna chahiye. Agar vague rahega to kabhi bhi civil servant information share nahi karega. Now RTI, लोग जब RTI फाइल करते हैं बहुत ज़्यादा बेसिकली क्यों करते हैं, क्योंकि उनका किसी ना किसी डिपार्टमेंट में अच्छी तरह से काम नहीं हो रहा होता. दे आर नॉट एबल टू गेट देयर वर्क डन. सो देयर इज अ काइंड ऑफ अ ग्रेवेंस एक्यूमुलेटेड इन द माइंड एंड इन द हार्ट ऑफ द पीपल. सो द सेकेंड ARC हैड वॉन्टेड दैट द गवर्नमेंट्स अक्रॉस ऑल द स्टेट्स दे शुड बी सेटिंग अप पब्लिक ग्रेवेंस कमीशन. नाउ दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. पब्लिक ग्रेवेंस कमीशन सेटअप करें ताकि ये कमीशन लोगों की कंप्लेंट्स को ले और उनको सुने. अगर उनको लगता है कि सम सॉर्ट ऑफ लॉ शुड बी अमेंडेड, देन दैट लॉ शुड बी अमेंडेड. लाइक देयर इज एन एग्जांपल, नाउ पीपल जनरली हैव इश्यूज विद द रजिस्ट्रेशन ऑफ प्रॉपर्टी बिकॉज दे हैव टू पे लॉट ऑफ ब्राइबरी टू तहसीलदार और सब तहसीलदार और SDM. Now this is the general grievance of the people. The another general grievance of the people is that they are not able to get their driving licenses, car certificates, etc. with ease. So these are the general grievances. Now how these general grievances can be taken care of? They can be taken care of
इनका ध्यान रखा जा सकता है अगर पब्लिक ग्रेवेंस कमीशन सेटअप किया जाए। पब्लिक ग्रेवेंस कमीशन ये बताएगा कि कौन से लॉ को चेंज करने की जरूरत है एंड गवर्नमेंट उन लॉज को चेंज कर दे। नाउ अनदर वेरी इंपॉर्टेंट रिकमेंडेशन इज विद रिस्पेक्ट टू सिंगल विंडो सिस्टम। सेकंड एआरसी क्या कहता है? नाउ सपोज यू वॉन्ट टू फाइल आरटी, यू वॉन्ट टू हैव इंफॉर्मेशन अबाउट वाई द लाइटिंग सिस्टम इन योर सोसाइटी इज नॉट गुड, वाई they are not changing the LEDs that have been installed in your areas, then you might not be aware of where to file this RTI. Now the citizen might not be aware of the entire structure of the departments and the ministries. So the second ARC has recommended that every ministry should actually delineate clearly the authority structure. They should clearly delineate which department belongs to which ministry, which institution belongs to which department, and further it belongs to which ministry. Now this structure of the entire administration should be available to the citizenry so that the citizen can have an access to the information where actually to file RTI. Abhi RTI jab aap file karte hain, har ek department ka ek public information officer hai. Now this is again very important. अपार्ट फ्रॉम द सिंगल विंडो सिस्टम के साथ ही एसोसिएटेड है कि पब्लिक इंफॉर्मेशन जो ऑफिसर है हर एक डिपार्टमेंट का, वो एक हायर ऑफिशियल होना चाहिए जिसके पास अथॉरिटी और कमांड हो नीचे सारे ऑफिशियल से इंफॉर्मेशन लेने का। सपोज आप इंफॉर्मेशन लेना चाहते हैं मैनेजर से, अब मैनेजर से इंफॉर्मेशन आपको तभी मिलेगा अगर मैनेजर से इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट करने वाला अथॉरिटी एक हायर अथॉरिटी रहेगा। तो हर किसी डिपार्टमेंट में जिसको भी आप पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर अपॉइंट करें, ही शुड बी ऑफ अ हायर रैंक। दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। दिस इज द रिकमेंडेशन ऑफ द सेकंड एआरसी विद रिस्पेक्ट टू आरटीए। इस तरह हम आरटीए को चेंज कर सकते हैं। देन अनदर रिकमेंडेशन, आरटीए ने सारा, एक्चुअली एआरसी ने सारा रिकमेंडेशन विद रिस्पेक्ट टू आरटीए 2005-06 की रिपोर्ट में दे दिया। तो अभी जब इंप्लीमेंट हुआ बहुत सारे लैकुना सामने आए थे, अभी उनका पता नहीं था, बट फिर भी सेकेंड एआरसी ने बहुत डिटेल में बताया है कि फाइल करने में बहुत लोगों को पहले मुश्किल आता था आरटीए, वो अब की डेट में प्रॉब्लम बहुत इजी हो गया है। सर मैक्सिमम इंफॉर्मेशन वेबसाइट के ऊपर अवेलेबल होना चाहिए फ्रीली। डिपार्टमेंट्स को कंपलसरी होना चाहिए कि दैट दे शुड एक्चुअली डिस्प्ले ऑल द इंफॉर्मेशन। नाउ द मोस्ट इंपॉर्टेंट रिकमेंडेशन इज विद रिस्पेक्ट टू द इलेक्शन सिलेक्शन प्रोसीजर ऑफ चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर। Now presently when it comes to the Chief Information Commissioner, he is appointed by the three member body hai. Usme jo body mein hai zyada tar jo government ka role bahut zyada hai. Abhi second ARC kya chahta hai ki government ka role kam karke there should be three member body that should be recommending that who should be appointed as the Chief Information Commissioner appoint kiya jaye, kisko kiya jaye. सबसे पहले तो प्राइम मिनिस्टर होना चाहिए उसमें, देन देयर शुड बी लीडर ऑफ ऑपोजिशन, थर्डली चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। अभी प्रेजेंटली लॉ कमिश्नर है तो दो लॉ मिनिस्टर है, दो लोग तो सरकार का ही हो जाता है। जब दो लोग सरकार का हो जाता है तो चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर एक पार्टीशन रोल प्ले नहीं कर पाता है, एक अनबायस्ड रोल नहीं प्ले करेगा, तो बायस्ड रोल प्ले करेगा। उसको खत्म करने के लिए सेकेंड एआरसी ने रिकमेंड किया है कि चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर का सिलेक्शन प्रोसीजर खत्म हो जाना, चेंज करना है, उसको मॉडिफाई कर देना चाहिए। नाउ द मोस्ट इंपॉर्टेंट रिकमेंडेशन अबाउट फॉर दिस एआरसी विद रिस्पेक्ट टू आरटीआई इज दैट वी हैव फोकस्ड लॉट ऑन द लेजिस्लेटिव एस्पेक्ट। एग्जेक्टिव के ऊपर सॉरी ज्यादा फोकस है, लेजिस्लेचर और जुडिशरी के ऊपर फोकस नहीं है। सो आरटीआई शुड बी फोकसिंग मोर ऑन द जुडिशियल एस्पेक्ट। जुडिशरी में जितना भी प्रोसीजरल एस्पेक्ट है, नॉट द सब्सटेंटिव एस्पेक्ट, ये नहीं पूछ सकता कि जज ने ये डिसीजन क्यों दिया, बट जितना प्रोसीजरल एस्पेक्ट है दैट शुड कम अंडर दिस थिंग। एंड अनदर वेरी इंपॉर्टेंट रिकमेंडेशन इज विद रिस्पेक्ट टू सेकेंड शेड्यूल एंड अनदर इज विद रिस्पेक्ट टू एनजीओस। जो सेकंड शेड्यूल में उन ऑर्गेनाइजेशंस को मेंशन किया गया है जिनके ऊपर आरटीआई लागू नहीं होता। इस तरह के कौन कौन से हैं? यू हैव सीबीआई, यू हैव सीबीसी, यू हैव सीआईएसएफ, यू हैव अनदर पैरामिलिट्री फोर्सेस एटसेट्रा, रॉ, आईबी। तो ये सब इंस्टीट्यूशंस के ऊपर आरटीआई नहीं, आप फाइल नहीं कर सकते आरटीआई।
आप सीबीसी को आरटीआई फाइल नहीं कर सकते, बट अकॉर्डिंग टू सेकंड एआरसी दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दैट व्हेन इट कम्स टू द इश्यूज ऑफ द ह्यूमन राइट्स वायलेशन, तो यू शुड वन शुड बी एबल टू फाइल आरटीआई. अगर ह्यूमन राइट वायलेशन हो रहा है उस ऑर्गेनाइजेशन में, अगर कोई इंफॉर्मेशन चाहता है बीच में ही, अगर कॉन्स्टेबल इंफॉर्मेशन चाहता है आईटीबीपी का, उसको पे नहीं मिल रहा, उसके साथ कोई डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, इन दैट केस आरटीआई शुड बी एप्लीकेबल. तो नाउ दिस हैज बीन ऑलरेडी मेड एप्लीकेबल. आप आरटीआई फाइल कर सकते हैं ओनली विद रिस्पेक्ट टू द ह्यूमन राइट्स वायलेशन एंड ड्यूटी इश्यूज, बट और चीजों के लिए आप आरटीआई फाइल नहीं कर सकते. आप नहीं कह सकते कि बताइए रॉ का ये ऑफिशियल कहां पे पोस्टेड है, यू कैन नॉट. सो सेकंड शेड्यूल में अमेंडमेंट के लिए बोला था एआरसी 2 ने, सबसे इंपॉर्टेंट चीज है शुड एनजीओस बी ब्रॉट अंडर आरटीआई डोमेन और नॉट. सो एज पर सेकंड एआरसी यस एनजीओस शुड बी ब्रॉट, ओनली दोज एनजीओस दैट आर सब्सटेंशियली फाइनेंस्ड, जिनको बहुत पैसा सरकार देती है वो एनजीओ सरकार के आरटीआई के अंडर होना चाहिए. नाउ व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ सब्सटेंशियली फाइनेंस्ड, दो डेफिनेशन है सब्सटेंशियली फाइनेंस्ड का. पहला चीज सब्सटेंशियली फाइनेंस्ड में क्या है, अगर आपको सरकार आपके लास्ट ईयर के खर्चे का मोर देन 50% दे रही है, देन इन दैट केस इट विल मीन दैट यू आर कमिंग अंडर द कैटेगरी ऑफ सब्सटेंशियली फाइनेंस्ड. अगर आपको ज्यादा पैसा मिल रहा है, इन दैट केस आप आरटीआई के अंडर आ जाएंगे. थर्डली, पिछले 3 सालों से अगर किसी भी साल आपका 1 करोड़ से ज्यादा पैसा आपका सरकार से आया है, इन दैट केस अगेन यू विल कम अंडर आरटीआई. अभी बहुत सारे क्वेश्चंस आपको मेंस में आ सकते हैं, ग्रेवियंस को लेके आ सकता है, पब्लिक ग्रेवियंस किस तरह से दूर करना है, जीएस पेपर 4 में आप मेंशन कर सकते हैं कि सेकंड एआरसी ने ये कहा है. आपको आ सकता है कि किस तरह से एडमिनिस्ट्रेशन को बेटर किया जा सकता है, सेकंड एआरसी की रिकमेंडेशंस को मेंशन कर सकते हैं. फिर उसके बाद में ह्यूमन राइट वायलेशंस का इशू आ सकता है, किस तरह से डील कर सकते हैं, यू कैन मेंशन अबाउट नेशनल सिक्योरिटी बिल. देन यू कैन मेंशन अबाउट एडमिनिस्ट्रेशन को बेटर कैसे किया जा सकता है ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट्स की प्रोविजंस को अनदेखा करके. This is and you can derive the power from the section 18 subsection 2 of RTI and section 5 of the Official Secret Act should be objectively and rationally defined. Then फिर question आपको आ सकता है NGOs के ऊपर. तो NGOs का जब आप लिखोगे तो आप वहां पर भी बता सकते हैं कि NGOs should also be brought under the category of RTI. So this was all for the class. In case you have any doubt, you can contact me at 845940000. Is class ke upar aapko content